हेलो दोस्तों, अगर आपकी बाइक की जो चेन आवाज़ करती है, बेर बेर आवाज़ करने लगती है या बेर बेर ढीली हो जाती है चेन, तो आप ये दो काम करवा लें अपनी बाइक में और आपकी जो चेन की आवाज़ है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। जैसे कि आप सर्विस करवाते हो तो सर्विस करवाने पे ये जो चेन की अगली गलारी है ये अच्छी तरीके से पेट्रोल से साफ़ कर लेनी है और चेन भी अच्छी तरीके से पेट्रोल से साफ़ कर लेनी है। और इस जो चेन की गलारी है इस पर ग्रीस लगाना है, खाली इतने बीच पर ग्रीस लगाना है ताकि ये सूखी ना चले, क्योंकि ये सूखी चलती है। आप ऑयल डलवा लेते हो तो चेन तो सही हो जाती है, लेकिन ये गलारी सूखी चलती है। और जो चेन टाइट करवाने का सही तरीका है ये देखिए, चेन टाइट की पहचान यहाँ से होती है। अगर पहिया सीधा खिंचा हुआ होगा तो दोनों तरफ लाइनिंग बराबर रहेगी, अगर पहिया टेढ़ा होगा तो आगे पीछे लाइनिंग होगी। ठीक है, सारी बाइकों में ये सिस्टम आता है। अगर चेन टेढ़ी टाइट कर देगा कोई मैकेनिक तो चेन शायद जल्दी ख़राब हो जाएगा और जल्दी आवाज़ करने लगी।